आखिर भोले बाबा की कृपा से हम लोग गुफा के पास पहुंच गए दोस्तों। इस गुफा का मान्यता ऐसा है दोस्तों कि उस गुफा में पत्थरों में से डमरू का आवाज़ आता है। तो वो देखेगा ये उनके पत्थर में डमरू का आवाज़ देख रहे हैं दोस्तों। ये शेषनाग जी का विशाल कालिका माता का मंदिर। जय हिंद दोस्तों, आपका दोस्त राजेश फिर आ चुका है एक नए ब्लॉग के साथ में। तो अभी हूँ मैं सोलन के नगाली, जो सोलन से 5 किलोमीटर की दूर धर्मपुर जाने वाले रास्ते पर पड़ता है। तो आज हम जाएंगे शिव गुफा की ओर। ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये आइसर का एजेंसी है। आइसर के एजेंसी से ये गया आपका धर्मपुर की ओर और ये गया आपका सोलन रोड की ओर आइसर की तरफ। तो इधर से एक ट्रैक जाता है ये वाला, जो जाएगा चेवा गांव की तरफ। तो मुझे अभी जाना है चेवा गांव की तरफ, तो उधर से जाकर हमें मिलेगा वो शिव गुफा। तो दोस्तों मेरे साथ में बने रहिएगा। तो अब हम जाएंगे चेवा गांव। तो जाने का रास्ता इस तरीके से है। तो ये जो आपने रास्ता देखा इसी रास्ते से होते हुए जंगलों के बीच बीच से ट्रैक करते हुए मुझे चेवा गांव पहुँचना है। और जंगल और जंगलों के बीच में ये एक ट्रैक बना हुआ है जो चेवा गांव की तरफ जाना है। और इधर पूछने के लिए कोई भी नहीं है, आदमी वगैरह। तो मैं इसी ट्रैक से अभी चेवा गांव कब पहुंचता हूँ वो देखना होगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, अभी आया था मैं इस रास्ते से और अब इधर आकर हो चुका है रास्ता 2 भागों में बांट। तो जब 2 भागों में ऐसे आपको दिखाई दे रास्ते, कभी 3 भाग में भी दिखाई सकते हैं, 4 भाग में। तो आपको एक चीज़ ध्यान में देने वाला बात ये है, जब भी आप ऐसे जंगलों में अकेले चलें और आपको ट्रैक समझ में ना आ रहा हो, तो आपको ये देखना है कि जैसे मान लीजिए ये है एक ट्रैक और ये है एक ट्रैक। देखिएगा इसमें सूखे पत्ते वगैरह दिखाई दे रहे हैं, यानी कि इस ट्रैक में ऐसा लग रहा है कि कई दिनों से कोई भी नहीं चला हुआ है। पर इस ट्रैक पर देखना गुटखे का कागज़ भी फेंक रखा है, इधर लाल प्लास्टिक जैसा ये भी फेंक रखा है। तो इधर देखो पाँव का निशान भी हल्का फुल्का दिखाई दे रहा है, प्लास्टिक कागज़ वगैरह दिखाई दे रहा है। तो हमें ये वाला ट्रैक पकड़ लेना है हमेशा, तो हम अपने सही जगह पर पहुंच जाएंगे। और फौज में हमेशा उल्टा होता है कि किसी को पता ना लगे बोलकर हम गलत ट्रैक का इस्तेमाल करते हैं हमेशा। क्योंकि नीचे की ओर गांव दिखाई दे रहा है, तो एक ट्रैक ये है और एक ट्रैक ये है। तो मुझे वो वाला ट्रैक पकड़ना पड़ेगा जहाँ पर ज़्यादा नहीं चले। मैं आया था इस ट्रैक से, देखो दोस्तों, ताकि आप लोगों को जंगल में चलते समय कंफ्यूज ना हो। तो अब आए थे इस ट्रैक से। इस वाले ट्रैक पर ज़्यादा गांव की तरफ जाते हैं तो लोग, तो मुझे इस वाला ट्रैक नहीं पकड़ना पड़ेगा। अब मुझे पकड़ना पड़ेगा ये गुफा वाले रास्ते की तरफ का ट्रैक। तो चलते हैं। इस गुफा का मान्यता ऐसा है दोस्तों कि उस गुफा में पत्थरों में से डमरू का आवाज़ आता है। तो वही देखने हम जा रहे हैं, क्या ऐसा हो सकता है कि पत्थरों से डमरू का आवाज़ आए दोस्तों। तो उसी चीज़ को हम देखने जा रहे हैं। देखिए दोस्तों, उस पहाड़ी पर है कहीं पे शिव गुफा, अभी वहाँ तक हमें चलना है। चलते चलते इस रास्ते तक पहुँच गया हूँ मैं, पर बीच में आ गया फिर एक चौराहा जो चारों तरफ को रास्ता जा रहा है। तो अब मुझे पकड़ना कौन सा वाला रास्ता है तो वो आइडिया लगाते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये वाले रास्ते से मैं आया और एक रास्ता गया ये, और एक रास्ता गया ये, और एक रास्ता गया ये। तो ये 1 2 3 4 ये गया एक 5 रास्ता है चौराहा। ना कोई इंसान है इधर, ना कोई लोग जिसे मैं पूछ सकूं मुझे जाना किस तरफ है। ये देखिए दोस्तों, अब इधर को मैं चढ़ता हूँ तो इधर एक लगा है ऐसा खड़ी चढ़ाने। अब इधर को रास्ता नहीं है। अब इधर को एक छोटा सा ट्रैक बोलो या बाट बोलो या रास्ता बोलो, छोटा सा दिखाई दे रहा है। अब ये रास्ता फिर आगे जाकर फिर गायब हो जाता है। यही परेशानी में
चल रहा हूँ दोस्तों। इस वाले पहाड़ी में बोलते शिव गुफा, पर देखते हैं दोस्तों उधर तक पहुंचकर कि हमें वो शिव गुफा मिलता है कि नहीं। अगर भोले बाबा ने कहा तो दोस्तों पक्का मिलेगा। तो बने रहिए मेरे साथ में आगे की ओर करने के लिए। हाँ, वो रास्ता भी बिल्कुल छोटा हो चुका है दोस्तों, और इधर चील के पत्ते भी गिरे हुए हैं। हम इस चील के पत्ते में कहीं फिसल कर नीचे इस खाई की ओर न पड़ेंगे, इस बात का डर। और ऊपर की ओर पहाड़ी भी और नीचे खाई, और हम इस चील वाले रास्ते पर हम लोग फिसले तो गए नीचे की ओर। तो कितना मेहनत लगता है आप देख ही रहे हैं ब्लॉग बनाने के लिए दोस्तों। और आप लोगों को हिमाचल के देवी देवताओं का दर्शन कराने का मेरा जो प्रण है वो पूरा करने के लिए दोस्तों। देखो तो दोस्तों रास्ता आगे की ओर और पतला होते जा रहा है। ऐसे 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 चढ़ कर जाना है। देखिए दोस्तों अब इस पहाड़ी में कहाँ पर है गुफा, ये ढूंढा। पहाड़ी में आपको काफ़ी सारे मकान दिखाई दे रहे होंगे। ये है दोस्तों कोसोली, और यहाँ पर है सोलन। ये चील के पेड़ के बीच में जो मकान वगैरह आपको दिखाई दे रहे हैं वो। और मैं इधर टॉप के पहाड़ी में पहुँच चुका हूँ। इस सतह में भी इधर गुफा जैसे दिखाई नहीं दे रहा, क्या होता है देख रहे हैं दोस्तों। बड़े मशक्क़त के बाद ये शेषनाग जी का मुझे कुछ बना हुआ मूर्ति दिखाई दे रहा है, पर हमारा शिव जी का गुफा अभी तक नहीं निकला दोस्तों। इस टॉप पहाड़ी पर नहीं हो, जगह जगह में आपको ऐसा छेद बिल की माफिक नागों के बिल की माफिक दिखाई भी देगा आपको। मैं टॉप के इस पहाड़ी में भी पहुंच चुका हूँ। अब इससे ऊपर कोई भी पहाड़ी नहीं है। तो आप लोग बताइएगा मेरे से कहाँ पर गलती हो रहा है। अगर यहाँ के कोई सोलन निवासी मेरा वीडियो देखेंगे तो देखो मौसम भी काला हो रहा है, और इधर मेरे सिवा और कोई नहीं, इसलिए मुझे जल्दी से जल्दी अब सोलन की ओर उतरना पड़ेगा। ये पहाड़ के बिल्कुल टॉप पर किसने रखा होगा यहाँ पर ऐसे पत्थर, पता नहीं। ऐसे तो नहीं पड़े होंगे ये पत्थर इधर। अब नीचे उतरने का मैं एक तो बारिश होने वाला और उसके बाद ये खाई। अगर मेरा एक भी गलती हुआ तो मैं सीधा नीचे सैकड़ों फीट नीचे खाई। बारिश भी आने के लिए हाथ रही, इसलिए मैं ज़्यादा देर तक शिव गुफा को ढूंढ नहीं पाया। इस बरसात ने मेरा पूरा काम तमाम कर दिया दोस्तों। अभी मैं इधर रहूँ तो मेरे पूरे आपका गिम्बल, मेरा मोबाइल, मेरा माइक सब कुछ दिख जाएगा दोस्तों। और इधर जंगल से मेरे को नीचे उतरने के लिए तकरीबन चाहिए 1.5 से 2 घंटा। इसी रास्ते में मुझे कुल्हाड़ी का आवाज़ भी आया था दोस्तों। ये नीचे वाला रास्ता हो गया जहाँ से हम अभी आए थे। अभी इस रास्ते पर ये तो गेट है दोस्तों। अभी ये गेट के पास ये माता का मंदिर बोला जा रहा है दोस्तों, विशाल कालिका माता का मंदिर। ठीक है, थोड़ा मजबूत। धन्यवाद पंडित जी, आपने जो मंदिर का दर्शन करा दिया मेरे को। नहीं तो क्यों नहीं, भगवती जी जिसको बुलाती हैं वो यहाँ अपने आप आ जाते हैं। इसमें हमारा कुछ नहीं है सहयोग, तो वो खुद जानती हैं कि किसको बुलाएं, किसको क्या करें। ठीक है पंडित जी, चलता हूँ फिर। नमस्कार। ये माता कालिका माता का मंदिर।
पंडित जी की लकड़ी की आवाज़ सुनकर मैं इस तरफ को आ गया। तो अब मुझे अपना मेन मकसद जो शिव गुफा है उधर का रास्ता भी मिल चुका है। पंडित जी के साथ वार्तालाप करते हैं तो चलता हूँ अब शिव गुफा की तरफ देखते। 14 में मेला का आयोजन भी हुआ था इधर। दोस्तों कुल्हाड़ी का आवाज़ सुनकर मैं जहाँ पर वो कोई होगा बोलकर पहुँच गया था दोस्तों, पर वहाँ मिल गए मुझे मंदिर पर पंडित जी। तो हमने कालिका माता का भी दर्शन हो गया दोस्तों। तो अब चलते हैं उस गुफा की ओर दोस्तों, शिव गुफा की ओर। तो पहले तो बारिश भी आने लगा था दोस्तों, अभी बारिश भी थोड़ा बंद हो गया है। तो चलते हैं फिर शिव गुफा की ओर दोस्तों। और दोस्तों हम इस पहाड़ी का रीच देखते हुए हम इस रास्ते पर चले गए थे जो मैंने आपको 5 रास्ता दिखाया था। तो जो ये वाला रास्ता था वो था कालिका माता का मंदिर, और इस वाले रास्ते पर है आपका शिव गुफा, और हम चले गए थे इस वाले रास्ते पर। कोई नहीं, जो भी है हमें उधर नाग जी का दर्शन तो हुआ। तो ये वाला रास्ता गया गांव की ओर। तो हमने उस समय गलत टाइप पकड़ लिया था दोस्तों। मुझे लग रहा है वो बीच में एक सफ़ेद रंग का वो दिखाई दे रहा है दोस्तों, मंदिर जैसा टाइप का, वहीं पे शिव गुफा ये बीच बीच में। देखो दोस्तों, देखो ये जंगलों में मैं अकेला हूँ, आवाज़ भी सुनाई दे रही होंगी। कहाँ से आ रहे हैं? मंदिर से? अच्छा, मंदिर में है पुजारी है? अच्छा, तो उधर और कोई भी नहीं है? मैं आया ना वहाँ से जी, है ना, जा तो सकते हैं। हाँ जाते वो नहीं होता बंद। ठीक है, अब हम डमरू महादेव का दर्शन कर लेंगे दोस्तों। उसके बाद फिर मैं लुटरू महादेव में भी जाऊंगा, जहाँ जटाओं से पानी निकल कर में चढ़ता है दोस्तों। कहते हैं वहाँ पर सिगरेट चढ़ाया जाता है। हाँ दोस्तों, आप सही सुन रहे हैं, सिगरेट चढ़ाया जाता है और वो खुद ब खुद जल पड़ता है। वो उसे महादेव मतलब कि उसे अपने उसमें धारण कर लेते हैं। तो उसका मानना ये है। तो हम वो चमत्कार भी देखेंगे, और यहाँ का हम पत्थर में डमरू बजने का ये चमत्कार देखने के बाद फिर जब मौका मिलेगा दोस्तों वहाँ पर भी जाएंगे। तो इसके लिए आप लोग बने रहिएगा राजेश डिस्कवरी पर। यहाँ से आते समय ये पेड़ के पास लिखा हुआ एक मंदिर का रास्ता। तो यही मंदिर का रास्ता दोस्तों। मंदिर के पास बना हुआ ये पौड़ी, और ठीक ऊपर का मंदिर। यहाँ है दोस्तों, पानी कहीं गांव की ओर जाता होगा। जय भोलेनाथ, जय शंभू, जय भोलेनाथ, जय हो भोलेनाथ, जय शंभूनाथ, जय शंभूनाथ, जय। गुफा से ये सेम कटरा की तरह ऐसे करके तपोस्थल आने का रास्ता बनाया गया है। तो इसे एक बार आप लोगों को फिर दोबारा दिखा देता हूँ। तो इधर से देखिएगा दोस्तों, पहाड़ वगैरह भी कितने छोटे छोटे नज़र आ रहे हैं। हम तो चलते हैं भोले बाबा के उधर। आखिर भोले बाबा की कृपा से हम लोग गुफा के पास पहुँच गए दोस्तों। यही है हमारा डमरू नाथ जी का तपोस्थल, जहाँ पर शंकर जी ने कुछ देर तपस्या किया था। ये देखिएगा वो पहाड़ी, और यहाँ से फिर ये आया हमारा शिव गुफा। जय भोलेनाथ, जय ही शंभू। ये शिवलिंग अपने आप इधर प्रकट हुआ जब भोले बाबा ने यहाँ से तपस्या करके जाने के बाद दोस्तों। ये देखो दोस्तों, हमारे भोले बाबा इधर विराजमान है। उनका ठीक ऊपर पहले हम ये घंटी बजा लेते हैं, और देखिएगा ये उनके पत्थर में डमरू का आवाज़। तो ये सुनाई दे रहा होगा दोस्तों आप लोगों को। अब कुछ पल भोले बाबा के संग में विश्राम कर लेते हैं दोस्तों, उसके बाद चलते हैं फिर आगे भी। और तो आखिर हम डमरू भोले बाबा के दर तक पहुंच ही गए दोस्तों। तो इसके लिए आप लोगों को एक लाइक तो ज़रूर बनता है दोस्तों, और हो सके तो शेयर भी ज़रूर कीजिएगा, ताकि मुझे और हौसला मिले और अच्छे से अच्छा मैं ब्लॉग शिव बाबा और हिमाचल के देवी देवताओं का स्थल और दिखा सकूं।
और नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब करने लगाइएगा। नहीं तो ये फौजी इस यूट्यूब के ब्लॉगरों के भीड़ भाड़ में कहीं खो जाएगा दोस्तों। तो लेते हैं अब आप लोगों से विदा, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद दोस्तों।